अच्छी घासी वाली होगा तो आज विपिन के पास केक्स बहुत ज्यादा थे, इसीलिए कुछ लोग सोच गए बचे हुए केक्स लेकर विपिन गया। देखो, आज केक्स बचे हुए हैं। शाम में विपिन बाजार में बैठ गया और केक ग्रीन केक, टेस्टी टेस्टी केक, यहाँ भी बच्चे विपिन के पास खींचे जा रहे थे। आज विपिन बहुत थका हुआ था, लेकिन वो बहुत खुश था। बहुत अच्छे, अब रोज ऐसे ही करेंगे। अब रोज विपिन 2 बार केक बेचने जाया करता था, इससे बहुत थक जाया करता था। छुट्टी भी दिया कीजिए। मुझे कुछ नहीं पता। तुम बस मेरे पैर दबा दो। अपर्णा विपिन के पैर दबा दो। अब विपिन जाया करता था कि वो अपर्णा की नहीं करता था। तो एक दिन अपर्णा ने विपिन से बात करने की ठान ली। अगर हम दोनों ऐसे ही काम करेंगे तो बीमार पड़ जाएंगे। इससे तो अच्छा है कि हम पहले जैसे रहे। हमारी आर्थिक परिस्थिति सुधरने लगी है। अब अगर छोड़ दिया तो विपिन और मिले जेल में जेल में